यहाँ पर बहुत सारे जानवर लिखे हैं और उनकी आवाजें लिखी हैं। आपको जो जानवर की सही आवाज है उससे उसको मिलाना है, ठीक है? तो मिलाइए आप। कुत्ता भौंकता है, वेरी गुड। बकरी मिमियाती है। गधा रेंगता है, शाबाश। हाथी चिंघाड़ता है, शाबाश। शेर क्या करता है? दहाड़ता है, शाबाश। सूअर घुरघुराता है, शाबाश। गीदड़ रोता है और ऊंट